إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حاضرين جمعة گزشتہ خطبہ جمعہ میں ہم بات کر رہے تھے قیامت کی ہولناکیوں کے بارے میں وہ دن جو بڑا ہولناک دن ہے جس کی ہولناکی کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے کئی مقامات پر بیان فرمایا ہے اس دن کی ہولناکی کو بیان کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے فرمایا یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ وہ دن ہوگا جس دن بھائی اپنے بھائی سے دور بھاگے گا بیٹا اپنے باپ سے دور بھاگے گا ماں سے دور بھاگے گا اپنی بیوی سے دور بھاگے گا کیونکہ اس دن ہر انسان کو اپنی فکر ہوگی کیونکہ وہ دن اتنا طویل ہوگا کہ اتنا طویل دن کبھی نہیں ہوگا 50,000 سال کا ایک دن ہوگا سروں پر سایہ تک نہیں ہوگا سارے کے سارے لوگ پریشانی کے عالم میں ہوں گے انسانوں کے اعمال کے اعتبار سے انسانوں کو پسینہ لاحق ہوگا کسی کے گھٹنے تک ہوگا کسی کے ٹخنے تک ہوگا کسی کے کمر تک ہوگا کسی کی گردن تک ہوگا اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کے منہ تک پہنچ کر پسینہ گردن کی شکل لگام کی شکل اختیار کر چکا ہوگا تو میرے محترم بھائیو ایسے حالات میں جب سورج قریب کر دیا گیا ہے انسان پسینے میں غرق ہے کوئی سایہ نہیں ہے اللہ تبارک و تعالی 7 قسم کے خوش قسمتوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 خوش قسمت ایسے ہوں گے جن کو اللہ رب العالمین اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا اس دن اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کسی اور کا سایہ نہیں ہوگا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنی مہربانی سے ہم کو قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے میرے محترم بھائیو ان 7 خوش قسمت لوگوں میں سے پہلا شخص جس کا تذکرہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا الامام العادل پہلا خوش قسمت وہ ہے جو لوگوں کا ذمہ دار ہے امام ہے اور عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے ان کے درمیان انصاف کرتا ہے عدل عربی زبان میں حقیقت میں عدل سے ماخوذ ہے عدل سے لیا ہوا کلمہ ہے اور عدل کا مطلب ہوتا ہے سواری پر سامان رکھنے کے لیے دونوں طرف جو کجاوا لٹکایا جاتا ہے سواری پر سامان رکھنے کے لیے دونوں طرف جو تھیلے لٹکائے جاتے ہیں اس کو عدل کہتے ہیں جس کا دونوں حصہ برابر کا ہوتا ہے
और अदल के माने बराबरी और इंसाफ के हैं। मेरे मुहतरम भाइयों, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल इमाम अल आदिल, पहला खुशकिस्मत वो है जो अदल और इंसाफ के साथ लोगों के दरमियान फैसला करे, लोगों का इमाम है, लोगों का जिम्मेदार है, लोगों का बादशाह है। अल्लामा हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, अदल का मतलब, इंसाफ का मतलब है, अल्लज़ी यत्तबिउ अम्रल्लाह, ऐसा शख्स जो अपने फैसले में अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म का पास व लिहाज रखता है, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फैसला करता है, यज़ऊ कुल्ल शैइन मौज़िअह, हर चीज़ को उसका मकाम अता फरमाता है, हर शख्स को उसका मकाम देता है, उसका हक देता है, और उसके अंदर किसी भी तरीके की मनमानी नहीं करता, कमी और ज़्यादती नहीं करता। किसी भी तरीके का कोई फ़ैसला हो, दो आदमियों के दरमियान अगर फ़ैसला करना है, अल्लाह के हुक्म से अदल व इंसाफ के साथ फ़ैसला करने वाला आदिल है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अदल व इंसाफ करने वाला हाकिम, अदल व इंसाफ करने वाला इमाम, अदल व इंसाफ करने वाला बादशाह क़ियामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के अर्श के साये में होगा, जिस दिन अल्लाह के अर्श के साये के अलावा किसी और का साया नहीं होगा। क़ुरान पाक में दाऊद अलैहिस्सलाम को इंसाफ का हुक्म देते हुए अल्लाह ने फरमाया, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफतन फिल अर्द फहकुम बैनन नास बिल हक, ऐ दाऊद, हमने लोगों पर आपको ज़मीन में खलीफा बनाया है, जब आप फैसला करें लोगों के दरमियान हक के साथ फैसला करें, वला तत्तबिउल हवा, अपनी मनमानी ना करें, नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी ना करें, किसी के हक में गलत फैसला ना करें, फयुदिल्लका अन सबीलिल्लाह, अगर आप ऐसा करेंगे तो ये चीज़ आपको अल्लाह के रास्ते से भटका देगी, गुमराह कर देगी, आप राह हक से भटक जाएंगे। इन्नल्लज़ीना यज़िल्लूना अन सबीलिल्लाहि लहुम अज़ाबुन शदीद, अल्लाह फरमाता है जो अल्लाह के रास्ते से भटक कर दूसरे किसी रास्ते पर चले जाते हैं, ऐसे लोगों के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़ा अज़ाब तैयार किया है, अज़ाबुन शदीद, बड़ा अज़ाब, दर्दनाक और बड़ा अज़ाब तैयार किया है। बिमा नसू यौमल हिसाब, ये इसलिए है कि वो लोग अल्लाह तबारक व तआला को भूल गए थे। हिसाब के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्हें दर्दनाक अज़ाब अता फरमाएगा। इसी तरीके से आम लोगों को हुक्म देते हुए अल्लाह ने फरमाया, वअक्सितु फइन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन, लोगों जब फैसला करो इंसाफ के साथ फैसला करो, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला इंसाफ करने वालों से मोहब्बत करता है, इंसाफ करने वालों को अल्लाह पसंद करता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म देते हुए फरमाया, जो हुक्म नबी को होता है वही हुक्म आपकी उम्मत को होता है। अल्लाह ने फरमाया, व इन हकम तफहकुम बैनहुम बिलक़िस्त, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर लोगों के दरमियान आपको फैसला करना पड़े, इंसाफ के साथ फैसला करें, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन, क्योंकि इंसाफ करने वालों को अल्लाह तबारक व तआला पसंद फरमाता है। लैथ बिन सअद रहमतुल्लाहि अलैह एक जलीलुल क़द्र इमाम हैं, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल के जैसा मर्तबा रखते हैं। इनकी मुलाकात हारून रशीद से हुई, जो उस वक्त के अमीरुल मोमिनीन और उस वक्त के खलीफा और बादशाह थे। हारून रशीद ने लैथ बिन सअद रहमतुल्लाहि अलैह से फरमाया कि मुझे कुछ नसीहत कीजिए, कुछ भली बातें बतलाइए। लैथ बिन सअद रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा, या अमीर अल मुमिनीन, इअलम अन्नहु रअसुल ऐन याति मिन अल कदर, ऐ अमीर अल मुमिनीन, ये जान लीजिए कि चश्मा जहाँ से फूटता है वहीं से सफाई या गंदगी निकलती है, अगर वहाँ से गंदगी निकले तो सारा पानी गंदा हो जाएगा। आप लोगों के लिए चश्मे के मानिंद हैं, जब लोगों के दरमियान फैसला करें तो अदल व इंसाफ के साथ फैसला करें। मेरे मोहतरम भाइयों, यहाँ गौर करने की बात है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सात खुशकिस्मत अफराद का तज़किरा फरमाया, जिनको क़ियामत के दिन अल्लाह अर्श के साये में जगह अता फरमाएगा, तो सबसे पहला ज़िक्र मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम आदिल,
इंसाफ के साथ फैसला करने वाले हुक्मरान, हाकिम और जिम्मेदार का जिक्र फरमाया। क्यों? इसलिए कि उसके अदल व इंसाफ से दुनिया के अंदर, मुजतमा के अंदर, माहौल के अंदर खैर ही खैर आता है। अगर फैसला करने वाले लोगों के दरमियान हक और इंसाफ से फैसला करने लगे तो ऐसी सूरत में पूरा माहौल सुधर जाता है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु को मुसलमानों का काजी मुकर्रर किया। काजी बड़े जज को कहते हैं, अमीरुल मोमिनीन। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उमर बिन खत्ताब को अपना काजी बनाया, सबसे बड़े जज जो लोगों के दरमियान फैसला करें। एक साल के बाद उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास आकर फरमाते हैं कि मुझे अपने इस जिम्मेदारी से हटा दीजिए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अमिम मशक्कतिल क़ज़ा तत्लुबुल इफ़ा या उमर, ऐ उमर, क्या फैसले की मशक्कत और तकलीफ की वजह से तुम इस जिम्मेदारी से हटना चाहते हो? जवाब सुनिए। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ला या खलीफत रसूलिल्लाह, ऐ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा, ऐ अबू बकर, ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि बात यह है कि जिन लोगों पर आपने मुझे काजी मुकर्रर किया है उन्हें काजी की कोई जरूरत ही नहीं है। अदल इंसाफ की वजह से माहौल ऐसा बना हुआ है कि हर शख्स अपनी जिम्मेदारी को अच्छी तरीके से जानता है। जब कोई कजिया आता भी है तो कोई अपने हक से बढ़कर मुतालबा नहीं करता, लोग अपने जुल्म का खुद आगे बढ़कर एतराफ कर लेते हैं। भला ऐसे मुजतमा में, ऐसी सोसाइटी में, ऐसे माहौल में किसी काजी की जरूरत क्या हो सकती है? मेरे मोहतरम भाइयों, ऐसा क्यों हुआ? इसलिए हुआ कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब खिलाफत की जिम्मेदारी को उठाया, उठाने के बाद लोगों के दरमियान खुतबा दिया। खुतबे में अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया था कि लोगों, जब तक मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करूं, तुम भी मेरी इताअत करना। अगर मुझ में किसी भी तरीके का टेढ़ापन महसूस करना तो मुझे सीधा करने की कोशिश करना। जिनका हुक्मरान, जिनका राई, जिनका खलीफा इस तरीके का हो, जो अदल व इंसाफ से चलता हो, ऐसे लोगों के लिए किसी हुक्म, किसी काजी या किसी फैसला करने वाले की भला क्या जरूरत हो सकती है? उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने दौर खिलाफत में मदीना तय्यबा के अंदर मोटे ताजे ऊंट देखे, कहा कि ये किसके ऊंट हैं? किसी ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन, ये आपके फर्जंद अब्दुल्लाह के ऊंट हैं। कहा कि अब्दुल्लाह के इतने मोटे ताजे ऊंट कहाँ से हो सकते हैं? फौरन अपने बेटे को बुलाते हैं, कहते हैं कि बेटा क्या माजरा है? कहते हैं, ऐ अमीरुल मोमिनीन, ऐ अब्बा जान, आम लोगों की तरह मैंने ऊंट खरीद कर पाले हैं, ये मेरे अपने ऊंट हैं। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि लोगों ने जब देखा होगा कि अमीरुल मोमिनीन का बेटा है तो अपनी चरागाहें तुम्हारे लिए खोल दी होंगी। तुमने अपने बाप के अमीर होने का फायदा उठाया होगा, इसमें मुसलमानों का हक है, जाओ इन ऊंटों को बेचो, जो अपना रासुल माल है ले लेना, बाकी माल को बैतुल माल में जमा कर देना। अदल व इंसाफ की मिसाल तकरीबन दुनिया पर मुसलमानों का हाकिम बन चुके थे, लेकिन मेरे मोहतरम भाइयों, खाना क्या था? आपके सफर के साथी बयान फरमाते हैं कि जब हम अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ खाने के लिए बैठे, उमर ने अपना खाना निकाला, रोटी के सूखे टुकड़े थे, जैतून का तेल था। अल्लाह की कसम, जबरदस्ती भी हम उस खाने को निगल नहीं पाते थे। यही खाना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी का खाना था। जब बादशाहों के कासिद मदीना तय्यबा में पहुंचते, मुसलमानों के खलीफा का महल तलाश करते थे, तो उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु को मस्जिद में किसी बोसीदा चटाई पर लेटा हुआ पाते थे। इसी तरीके से रोम के कासिद ने जब उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु को देखा,
कि अपने कोड़े को अपना तकिया बनाकर बोसीदा हसीर पर बगैर किसी पहरेदार के लेटे हुए हैं, आराम की नींद सो रहे हैं। उसके आंखों में आंसू आ गए, उसको देखी हुई बात पर यकीन नहीं आ रहा था, क्योंकि उसने अपने बादशाहों के दरबार में आन शान देखी थी, ठाट बाट देखी थी। उसने देखा था कि बादशाह के इर्द गिर्द पहरा लगा रहता है। खड़े होकर उसने जो जुमले कहे, तारीख ने उन जुमलों को हमेशा के लिए लिख दिया। कहा कि उमर, तुमने इंसाफ किया, इंसाफ के जरिए लोगों के दिलों पर तुमने हुकूमत की, फिर उसके बाद इस मस्जिद में आराम से सो रहे हो, और ये नींद हमारे बादशाहों को नरम गरम बिस्तर पर भी नसीब नहीं होती। मेरे मोहतरम भाइयों, अदल व इंसाफ, जो इंसाफ के साथ फैसला करता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे हुक्मरान के लिए, ऐसे बादशाह के लिए क़ियामत के दिन अल्लाह के अर्श के नीचे साए का वादा फरमाया है। इतना ही नहीं, बल्कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, इंसाफ करने वालों को क़ियामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के दहने जानिब, और अल्लाह के दोनों हाथ दहने हैं, नूर के मिंबरों पर बिठाया जाएगा। इसी तरीके से जो जुल्म करते हैं, अदल व इंसाफ से कतराते हैं, अपनी मनमानी करते हैं, नफसानी ख्वाहिशात के लिए या रिश्वत के लिए या किसी और वजह से लोगों के दरमियान इंसाफ से फैसला नहीं करते, ऐसे लोगों के बारे में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह अगर किसी को एक छोटी सी जमात का भी अमीर मुकर्रर कर दे, अमीर बना दे, हाकिम बना दे, फिर उनके दरमियान इंसाफ से फैसला ना करे, क़ियामत के दिन उसे बेड़ियों में जकड़ कर लाया जाएगा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हर फैसला करने वाले को क़ियामत के दिन बेड़ियों में जकड़ कर लाया जाएगा, या तो उसका इंसाफ आकर उसकी बेड़ियां उससे छुड़ा देगा, या उसका जुल्म आकर उसे जहन्नम में ले जाने का सबब बनेगा। इसीलिए उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, क़ियामत के दिन फैसला करने वालों के हक में एक ऐसी घड़ी भी आएगी कि हर फैसला करने वाला तमन्ना करेगा कि काश वो वक्त उसकी ज़िंदगी में कभी ना आया होता। चाहे उसने इंसाफ से फैसला किया हो या बेइंसाफी से, उसे जकड़ कर लाया जाएगा। फिर उसके बाद अगर इंसाफ से फैसला किया है तो ऐसी सूरत में उसके इंसाफ की वजह से उसे छोड़ दिया जाएगा, जुल्म ज़बरदस्ती से फैसला किया है तो जहन्नम में डाल दिया जाएगा। मेरे मोहतरम भाइयों, इसी तरीके से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लोगों के दरमियान फैसला करने वाले जो कुजात हैं वो तीन तरीके के हैं। उनमें से एक ग्रोह, एक जमात, काजियों की एक जमात, फैसला करने वालों की एक जमात ऐसी है जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत अता फरमाएगा। वो कौन हैं? ये वो लोग हैं जिन्होंने हक को जाना है, अल्लाह के अहकाम को जाना है, बंदों के दरमियान अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हक के साथ लोगों का हक दिलाने के लिए फैसला करते हैं। दूसरा वो ग्रोह जिसने हक को पहचान तो लिया लेकिन हक के खिलाफ फैसला किया, ऐसे ग्रोह को जहन्नम में डाला जाएगा। एक वो ग्रोह जिसे हक व बातिल की तमीज़ ही नहीं है, लोगों के दरमियान फैसला करने के लिए बैठ गया, लोगों के फैसले करने लगा, ऐसा ग्रोह भी जहन्नम में डाला जाएगा। कज़ा, फैसला, लोगों के दरमियान फैसला करना मेरे मोहतरम भाइयों कोई मामूली चीज़ नहीं है। इसीलिए सलफ़ सालेहीन कज़ा से भागते थे, फैसले से भागते थे, बल्कि फैसले से भागते हुए अपने आप को मौत इख्तियार कर लेते थे, लेकिन फैसला करने के लिए कभी तैयार नहीं होते थे, क्योंकि उन्हें खौफ था कि फैसला करना, लोगों के दरमियान उनके मुआमलात को सुलझाने के लिए फैसला करना, ये कोई मामूली चीज़ नहीं है। इस सिलसिले में आपको बेशुमार वाकयात मिलेंगे। इसी तरीके से उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अदल व इंसाफ के बारे में
आपने बहुत कुछ सुना होगा, एक औरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु को रास्ते में रोकती है, कहती है कि ऐ उमर, बच्चों के साथ जब तुम खेलते थे उस दौर को भी हमने देखा है, तुम्हें हम उमर के नाम से पुकारते थे, आज तुम अमीरुल मोमिनीन बन गए हो तो कहीं अल्लाह का डर अपने दिल से निकाल ना देना। जब लोगों के दरमियान फैसला करना, अल्लाह से डर कर फैसला करना, फैसला करते वक्त हमेशा सोचना कि उमर, मौत तुम्हें भी आ पहुंचेगी। इस बूढ़ी औरत की ये बातें सुनकर अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु के आंखों में आंसू निकल आते हैं। अमीरुल मोमिनीन को रोता हुआ देखकर सहाबा कहते हैं कि इस बूढ़ी ने अमीरुल मोमिनीन को रुलाया है, इसे सजा क्यों ना दी जाए। अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जबान बंद करो, जानते हो ये कौन औरत है? ये वो औरत है जिसकी बात अल्लाह तबारक व ताला ने सात आसमान पर से सुन ली है, जिसकी बात को सुनने के बाद अल्लाह ने उसकी बात के सुनने का तज़किरा कुरान में किया है, قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله, ये खौला है जिसने अल्लाह से अपने शौहर की शिकायत की थी। अगर अल्लाह सातवें आसमान से इसकी बात को सुनकर उसका जिक्र कुरान में करता है तो उमर बिन खत्ताब कौन होता है? मेरे मोहतरम भाइयों, रियाया उस दौर में अपने उमरा के पास आसानी से पहुंच जाया करती थी, इसीलिए अगर अल्लाह तबारक व ताला ने आपको किसी पर निगहबान, हुक्मरान, हाकिम, जिम्मेदार मुकर्रर किया है तो आप सुन लीजिए कि उनके दरमियान इंसाफ से फैसला कीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस को जिसको अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया, मुस्लिम शरीफ में है, फरमाते हैं इन्नल मुक्सितीन इंदल्लाहि अला मनाबिरा मिन नूर अन यमीनिर रहमान, इंसाफ के साथ फैसला करने वाले क़ियामत के दिन रहमान के दाएं जानिब नूर के मिंबरों पर बिठाए जाएंगे। वकिलता यदैही यमीन, और अल्लाह के दोनों हाथ दाहिने हैं। कैसे इंसाफ करने वाले? यअदिलून फी हुक्मिहिम, अपने फैसले में इंसाफ से काम लेने वाले। वअहलीहिम, अपने बीवी बच्चों के दरमियान इंसाफ से काम लेने वाले। वमा उल्लू, और उन तमाम चीज़ों के दरमियान इंसाफ से काम लेने वाले जिनका ज़िम्मेदार अल्लाह ने उन्हें मुकर्रर फरमाया है। तो इंसाफ से फैसला करना सिर्फ ये चीज़ बादशाही को हासिल नहीं है, बल्कि मुस्लिम शरीफ में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अर्रईयतिह, लोगों सुनो, तुम में से हर शख्स अपनी जगह पर एक निगरान है और हर शख्स को अपनी जिम्मेदारी के बारे में अल्लाह के पास जवाब देना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मरअतु राइयतुन फी बैति ज़ौजिहा वही मसूलतुन अन्हा, एक औरत अपने शौहर के घर की जिम्मेदार है और उस औरत से शौहर के घर की जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। इंसाफ से काम ले, शौहर के हकूक़ की अदायगी में, बच्चों की तरबियत की जिम्मेदारी में, इसी तरीके से घर के तरतीब के एतबार से इंसाफ से काम ले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को जिम्मेदार करार दिया है। उसके बाद फरमाया वर्रजुलु राइन अला अहली बैतिहि व हुवा मसूलुन अन्हुम, मर्द अपने घर का जिम्मेदार है, अपने बच्चों का जिम्मेदार है, अपनी बीवी का जिम्मेदार है, अपने मातहत लोगों का जिम्मेदार है, उसे उसकी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खादिम, खिदमत करने वाला नौकर और गुलाम अपने मालिक का जिम्मेदार है, उसे उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल किया जाएगा। इमाम आदिल, इंसाफ करने वाले जिस बादशाह का मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र फरमाया, हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं वहुवा साहिबुल विलायतिल उज़्मा, जिसको क़ियामत के दिन अल्लाह के अर्श के साये में जगह मिलेगी, ये तो इंसाफ करने वाला बादशाह जो मुसलमानों का आम जिम्मेदार है वो हो सकता है, लेकिन
अल्लाह ने अगर किसी मुसलमान को किसी मुसलमान का जिम्मेदार बनाया है, हर जिम्मेदार इस बात के अंदर शामिल हो जाता है। और अल्लामा इब्न अब्दुल बर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगरचे के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसाफ करने वाले बादशाह का जिक्र फरमाया, लेकिन मुसलमानों का हर जिम्मेदार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस खुशखबरी में दाखिल हो जाएगा, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसाफ करने वाला इमाम कहा और हर जिम्मेदार इसमें दाखिल हो सकता है। इसीलिए अगर अल्लाह तबारक व तआला ने किसी को एक से ज़्यादा बीवियाँ अता फरमाई हैं और वह उनके दरमियान इंसाफ करता है, क़ियामत के दिन अल्लाह के अर्श के साये में जगह पाएगा। और जो इंसाफ से काम नहीं लेता, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन कानत इंदहु इम्रअतान, जिस आदमी की दो बीवियाँ हों, फलम यअदिल बैनहुमा, और वो उन दोनों बीवियों के दरमियान इंसाफ न करे, जा यौमल क़ियामा व शिक्कुहु साक़ित, क़ियामत के दिन जब आएगा तो उसका एक बाजू गिरा हुआ होगा। अगर अल्लाह ने एक से ज़्यादा बीवियाँ अता की हैं, उनके दरमियान भी अदल व इंसाफ करें। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औलाद अता फरमाई है, औलाद के दरमियान भी अदल व इंसाफ करें। नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरी माँ ने मेरे बाप से मुतालबा किया कि मुझे कोई हदिया दे दे। जब मेरे बाप ने हदिया दे दिया तो मेरी माँ ने कहा कि जब तक इस अतिये पर, इस हदिये पर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह न बनाए, उस वक्त तक मैं राज़ी नहीं होंगी। बाप अपने बेटे को लेकर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचता है, कहता है कि ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस बच्चे की माँ बिन्त रवाहा ने मुझसे मुतालबा किया है कि इसके बेटे को मैं हदिया दूँ, मैंने ये अतिया दे दिया है, आप इस पर गवाह बनिए। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बताओ, क्या तुम्हारी और भी औलाद है? कहते हैं हाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे और भी बच्चे हैं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या तुमने अपने तमाम बच्चों को इस किस्म का अतिया दिया है? फरमाते हैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने नहीं दिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उठो जाओ, इस जुल्म पर किसी और को गवाह बनाना। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुल्म के गवाह नहीं बन सकते। बच्चों को देना, अता करना, इस्लाम सिखाता है कि उसमें भी अदल व इंसाफ से काम लिया जाए। यहाँ तक के अगर किसी के दो चार बच्चे हैं और वो किसी को बोसा दे रहा है, तो इस्लाम की तालीम यह है कि अदल व इंसाफ से बोसा दे ताकि किसी का दिल ना टूटे। मेरे मोहतरम भाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फत्तकुल्लाह, लोगो अल्लाह से डरो, वअदिलू बैन औलादिकुम, अपने औलाद के दरमियान अदल व इंसाफ से काम लो। खुसूसन हमारा मुआशरा, जिस मुआशरे में लड़कियों को विरासत से महरूम किया जाता है, कितने ऐसे माँ बाप हैं जो अपने बच्चों के इस मामले में अदल व इंसाफ से काम लेते हैं? आपको मालूम है, आपके पैदा करने वाले अल्लाह तबारक व ताला ने जिसने आपको जायदाद, माल और दौलत से नवाजा, उसने आपकी जायदाद, आपकी दौलत, आपकी माल को आपके बच्चों के दरमियान तकसीम किया है। उनके क्या हिस्से बनते हैं, वो हिस्से अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान में बयान फरमाए हैं। अगर अल्लाह तबारक व ताला ने आपको एक लड़का और एक लड़की अता किया है, तो इस्लाम का ये कानून है कि उस माल को तीन हिस्सों में तकसीम करके दो हिस्से लड़के को और एक हिस्सा लड़की को दिया जाए। कितने ऐसे लोग हैं जो इस सिलसिले में अदल व इंसाफ से काम लेते हैं। इस सिलसिले में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
एक हदीस सुन लीजिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हदीस के रावी हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नर रजुल लयअमल बिअमल अहलिल खैर 70 सना, कोई इंसान 70 साल तक यानी पूरी जिंदगी नेकियों के काम करता है, अच्छे काम करता है, अहले खैर के काम करता है। फ़इज़ा औसा वसीयतन हाफ़ फ़ी वसीयते, लेकिन जब कब्र के करीब पहुंचता है, मौत के करीब पहुंचता है, वसीयत लिखाता है तो अपनी वसीयत के अंदर जुल्म से काम लेता है। वसीयत अल्लाह की मर्जी के मुताबिक नहीं लिखाता, अपनी मनमानी करके लिखाता है। जिसकी मोहब्बत उसके दिल में ज्यादा है उसके लिए वसीयत कर देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फयुख्तमु लहू बिशर, उसकी इस बुराई पर उसका खात्मा हो जाता है, फयदखुलुन्नार, बदले में जहन्नम में दाखिल हो जाता है। 70 साल इबादतें की, नेक आमाल किए, सदका व खैरात किए, आखिरी वक्त में अल्लाह ने जिसका जो हक दिया उस हक को अल्लाह की मर्जी के मुताबिक तकसीम करने के बजाय अपनी मनमानी से तकसीम किया, ना दुनिया का फ़ायदा हुआ ना आखिरत का। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आखिरी इसकी वसीयत के मुताबिक इसका खात्मा हो जाता है, जहन्नम में दाखिल हो जाता है। इसके बरखिलाफ कोई आदमी आम जिंदगी जीता है जिसमें उसने गुनाह भी किए हैं, लेकिन मौत के वक्त अल्लाह का खौफ तारी हो जाता है, हक के साथ लोगों के जो हुकूक हैं उन हुकूक के मुताबिक वसीयत करता है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उसकी वसीयत के मुताबिक उसका खात्मा खैर से होता है, जन्नत में दाखिल हो जाता है। इन बातों को बयान करने के बाद अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कुरान करीम की आयत करीमा तिलावत फरमाई, कहा, तिल्का हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह की हदें हैं, अल्लाह के मुकर्रर करदा उसूल हैं, हदें हैं। लड़के का हक, लड़की का हक, माँ का हक, बाप का हक, बीवी का हक, इंसाफ के साथ सबके हुकूक तकसीम किए जाएं। तिल्का हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह के हुदूद हैं। وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करेगा अल्लाह उसे ऐसी जन्नतों में दाखिल फरमाएगा जिसके नीचे से नहरें बह रही होंगी। खालिदीन फीहा अबदा, इन जन्नतों में वो हमेशा हमेशा रहेंगे। ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, हकीकत में यही बड़ी कामयाबी है। وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا, जो अल्लाह की नाफरमानी करे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करे, अल्लाह की हदों से तजावुज कर जाए, अल्लाह ने जो हदें मुकर्रर की हैं अल्लाह के उन हदूद को तोड़ दे, يُدْخِلْهُ نَارًا, अल्लाह उसे जहन्नम में दाखिल फरमाएगा। خَالِدًا فِيهَا, वो उस जहन्नम में हमेशा हमेशा रहेगा। وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ, और ऐसे शख्स के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ा भयानक अजाब तैयार कर रखा है। मेरे मोहतरम भाइयों, अदल व इंसाफ ये एक ऐसी सिफत है जो हर शख्स के अंदर होनी चाहिए। हर शख्स जिम्मेदार है, किसी छोटे बड़े कज़िये में फ़ैसला करना पड़े आदमी अदल व इंसाफ से काम ले, अपने बच्चों के दरमियान अदल व इंसाफ से काम ले, रिश्तेदारों के बारे में अदल व इंसाफ से काम ले। जो शख्स इंसाफ के साथ इस दुनिया से जाएगा वो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशखबरी सुन ले, क़यामत के दिन जब कोई साया नहीं होगा अल्लाह तबारक व तआला अपने अर्श के साये में जगह अता फ़रमाएगा। हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाहि अलैहि ने फरमाया, अगरचे के ये बात इंसाफ करने वाले बादशाह के बारे में कही गई है, लेकिन मानवी तौर पर हर उस शख्स के लिए ये बात सादिक आती है जिसने
दो आदमियों के दरमियान भी अगर ज़िंदगी में फ़ैसला किया हो और अल्लाह से डर कर इंसाफ से फ़ैसला किया हो, हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम को किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फ़रमाए। ईमान के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें ज़िंदा रखे, ईमान की हालत में अल्लाह ताला उठा ले, अदल व इंसाफ को समझ कर उस पर अमल की अल्लाह तौफीक अता फ़रमाए। क़ियामत के दिन जब सब परेशान होंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी मेहरबानी से अपने अर्श के साए में हमें जगह अता फरमाए। अकुल कौल हादा व अस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु वल गफूरुर रहीम।